एक बार और गाइस, तो नई वीडियो में आपका स्वागत है। और हमने अपनी गाड़ी के लिए एक हॉर्न मंगाया है बॉस कंपनी का। तो मैं दिखाता हूँ कौन सा हॉर्न है वो, और हम इसको इंस्टॉल अभी करने वाले हैं खुद से अपनी गाड़ी में। तो देखिए इसके बॉक्स में हमें क्या क्या देखने को मिलता है। ये हमने ऑनलाइन मंगाया है। तो इसके अंदर हमें भी देखने को मिलता है, ये रहा 2 हॉर्न और ये रहा कुछ डॉक्यूमेंट जिसमें इसको कैसे इंस्टॉल करना है, मतलब किस तरह से ये इंस्टॉल होना चाहिए वो दिखा रखा है, पोजीशन उसका। और ये रहा सर्किट डायग्राम, इस कैसे इसमें वायरिंग करनी है। तो आइए चलते हैं। अब ये रही हमारी गाड़ी। तो अब हम इसमें इंस्टॉल करने वाले हैं। तो इंस्टॉलेशन के लिए सबसे पहले हम इसका बोनट को ओपन करते हैं, फिर इसके बाद हमें ये ग्रिल हटानी पड़ेगी। आप गाड़ी में जो इंस्टॉल करेंगे आप उस हिसाब से देख लेना। हम अभी स्कॉर्पियो में इंस्टॉल करने जा रहे हैं। चलिए इसका अभी हम बोनट ओपन करते हैं। स्कॉर्पियो में यहाँ से ओपन होता है बोनट। पहले ये देख सकते हैं यहाँ पे नीचे ये रहा बोनट ओपन का। इसको हम मतलब प्रेस करेंगे तो वहाँ पे बोनट खुल जाती है। और बोनट खुलने के बाद भी ऐसे ओपन नहीं होता, यहाँ भी एक लॉक होता है। यहाँ से आपको ऐसे हाथ डाल के किधर गया, इधर ऐसे करते हैं तो फिर ये ओपन हो जाता है। ये रहा पूरा बोनट इसका। और इसका हॉर्न मैं दिखा देता हूँ कहाँ रहता है। ये देख सकते हैं आप, यहाँ ऐसे तो नज़र नहीं आ रहा होगा, इसको यहाँ हॉर्न रहता है। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर हॉर्न है। उसकी हम आवाज़ अभी आपको सुनाने वाले हैं। ये रहा इसका हॉर्न, पुरानी वाली हॉर्न का आवाज़ सुनिए आप। तो आप जो पुराना हॉर्न है इसका जो कंपनी से लग के आती है उसका आवाज़ आप सुन चुके हैं। तो अब हम इसमें नया हॉर्न इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए पहले हम ये ग्रिल को हटाते हैं आगे की। गाइस, तो हम आगे ग्रिल हटा चुके हैं। और आप जब भी ये करें तो संभाल के करें। यहाँ हमें थोड़ा सा लग गया है तो यहाँ थोड़ा सा ब्लड भी आ रहा है, आप देख सकते हैं उंगली में। तो संभाल के आप करें जो भी गाड़ी में करें। तो ये रहा हमारा पुराना वाला हॉर्न। तो अभी हम इसको रिमूव करेंगे यहाँ से। तो सबसे पहले हम इसकी वायरिंग अब अलग कर रहे हैं। ये हमने निकाल दिया। तो ये रहा वो पुराना वाला हॉर्न। तो चलिए अब इसे हम रिमूव करते हैं। तो यहाँ एच लगा हुआ है राइट साइड में और लो वाला लगा हुआ है लेफ़्ट साइड में। तो हम इसका भी ध्यान रखेंगे, हाई लो वाला। तो अब हॉर्न को हम अभी रिमूव कर रहे हैं। दोनों हॉर्न जो थे महिंद्रा वाले उसको हमने अनइंस्टॉल कर दिया यहाँ से। और ये रहे अपने दोनों। तो इसको हम कुछ इस तरीके से इसको हम यहाँ इंस्टॉल करेंगे। मैं दिखा देता हूँ आपको। ये रहा कुछ इस तरीके से ये यहाँ इंस्टॉल होगा ऐसे। और राइट हैंड साइड वाली भी इसी तरीके से रहेगी जो दोनों की आवाज़ मैच करे। तो अब चलिए इसको हम ऐसे टाइट कर लेते हैं, फिर उसके बाद इंस्टॉल करेंगे। गाइस, तो हॉर्न का हमने चेक करने के लिए यहाँ लगा दिया है। तो एक बार हम इसकी टेस्ट करते हैं आवाज़ कैसा है। एक बार बजाओ, एक बार और। तो हॉर्न का आवाज़ काफ़ी लाउड है। तो ये रहा बॉस कंपनी का वो बॉक्स। तो आइए अब इसको हम यहाँ इंस्टॉल करके टाइट कर देते हैं और ग्रिल लगा देते हैं। फिर फाइनल में इसकी हम एक बार आवाज़ हेयर करेंगे। चुके हैं, अब देख सकते हैं यहाँ एक ये रहा। दोनों को हमने यहाँ मैच करके हॉर्न कर इंस्टॉल कर दिया है। और इसकी हम एक बार आवाज़ सुन लेते हैं। तो आवाज़ काफ़ी लाउड है इसकी। तो अब चलिए हम यहाँ वापस से ग्रिल लगा देते हैं और उसके बाद एक बार हम सब कुछ ऑफ़ करके यानी ग्रिल वगैरह बोनट वगैरह ऑफ़ करके इसकी हम आवाज़ एक बार सुनेंगे कैसी लगती है।
ग्रिल को वापस से इंस्टॉल कर दिया है हमने, जितनी भी स्क्रू थी वो सारा हमने टाइट कर दिया है। और अब हम इस बोनट को भी बंद करते हैं और फिर इसका जो आवाज़ है उसको हम टेस्ट करते हैं। तो आइए, ये रहा अपना पुराना वाला हॉर्न, तो उसको हम रख देते हैं अभी साइड में। तो अब हम यहाँ से इसका बोनट को बंद कर देते हैं। तो अपना इंस्टॉलेशन कंप्लीट है। तो आइए अब इसका आवाज़ का हम टेस्ट करते हैं। गाइस, तो अपनी इंस्टॉलेशन हो चुकी है फाइनली कंप्लीट, और आप पूरी इंस्टॉलेशन देख चुके हैं स्कॉर्पियो में किस तरीके से इंस्टॉल की जाती है। और इसकी जो आवाज़ है वो काफ़ी लाउड है और काफ़ी अच्छी भी आवाज़ है। तो ये रही हमारी गाड़ी पीछे, तो इसमें इंस्टॉल कर चुके हैं और आप आवाज़ भी सुन चुके हैं। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, तो मैंने ऐसे ही परचेज़ किया था अपनी गाड़ी के लिए, तो मैंने सोचा इसका रिव्यू कर लिया जाए। तो रिव्यू काफ़ी अच्छा रहा, आवाज़ भी काफ़ी लाउड है इसकी। तो अब चलिए आज के वीडियो में यही एंड करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना ना भूलें और दोस्तों में ज़रूर शेयर करें।